Hello kids, how are you all? So we have finished up to here, up to friends in the neighborhood we have finished in the last class. Now we are going to start from here, from the next paragraph. Monpi and Tingi were equally enthusiastic. How could they cut down those enormous branches? If their parents knew, they would surely be angry. And even if they were four of them, cutting down a tree so large would take them at least 2 days. Okay. So Monpi and Tingi were equally enthusiastic. All the children, girls also were very excited about cutting the tree branches and making the enormous meji. Okay. But they were very confused about how they are going to cut the enormous branches of the tree, because parents will be very angry if they come to know. And if all four of them started cutting down the trees, it's so large that it will take them at least 2 days to cut the trees. Parents भी नाराज हो जाएंगे. अगर वो tree काटना चाहेंगे तो भी उनको कम से कम 2 दिन लगेंगे, चारों लोगों को मिलकर 2 दिन लगेंगे ट्री कट करने के लिए. ओके. बट द चांस केम वन डे जस्ट बिफोर द फेस्टिवल. देयर ग्रैंड मदर हैड फॉलन इल इन कैलकटा एंड शी वॉन्टेड देयर पेरेंट्स विथ हर. बिफोर दे लेफ्ट देयर मदर गेव देम वेरी क्लियर लास्ट मिनट इंस्ट्रक्शंस. ओके. दे वर लुकिंग फॉर द चांस एंड एट लास्ट दे गॉट द चांस जस्ट बिफोर द फेस्टिवल. जो बिहू फेस्टिवल था उसके जस्ट बिफोर ही उनको एक चांस मिला. क्या था वो चांस? ग्रैंड मदर वॉज फॉलन एल इन कैलकटा. उनकी जो ग्रैंड मदर थी उनकी तबियत खराब हो गई एंड शी वॉज इन कैलकटा. ओके. एंड शी वॉन्टेड हर पेरेंट्स टू बी विद हर. वो चाहती थी कि उसके पेरेंट्स भी उनके उसके पास आएँ. ओके. एंड बिफोर द पेरेंट्स हैड लेफ्ट फॉर कैलकटा दे गेव मदर गेव देम वेरी क्लियर लास्ट मिनट इंस्ट्रक्शंस. तुम्हारे पेरेंट्स भी जब जाते हैं बाहर तो उनको क्लियरली लास्ट मिनटली इंस्ट्रक्ट करते हैं कि ये करना है, ये नहीं करना. ओके. इन द सेम वे मदर डिड. ओके. डोंट फॉरगेट टू गेट the milk in the morning and remember to do your homework every day, and if you have time go to the woods and pick up twigs and sticks that have fallen on the ground. You can add that to the wood we will buy for the meji. Okay. So what mother instructed them, she told them not to forget to get the milk in the morning. Subah doodh lana mat bhulna, and remember to do your homework as usual, and if you have time, agar tumhare paas time bachta hai to fir woods jao. Woods means forest. Go to the forest and collect small sticks and twigs. Okay. Don't forget to bring the milk, get the milk, and then you do your homework, and then if you get time then only you go to the this forest and get the small twigs and sticks for the meji. Okay. They said. Then the following day, happily for the children was a Saturday. Borrowing an extra eggs from the neighborhood, they divided up the duties. Ronak, Rinki and Jonak, being older, took on heavy job of cutting the branches. Monpi and Tingi were to stock the wood in neat piles on the ground. Okay. So the very next day, it was Saturday, and they were very happy to know that it was Saturday and they were about to cut the branches of the tree. Parents also were absent at home and they were very free to do it. Okay. So they borrowed means getting udhar milena, theek hai, kisi se udhar lana, borrowing. Okay. They bought an extra axe. What is the meaning of axe? Axe is kulhadi jisko bolte hain, jisse lakdi kata jata hai usko bolte hain axe. Okay. From the neighborhood, pados ke ghar se wo ek aur extra kulhadi lekar aaye. They divided up the duties, unko divide, apne charo bachon ne apni duties divide kar li. And what were the duties? Ricky and Jonak, being older, took on heavy job of cutting the branches. Ricky aur Jonak jo do ladke the, they were older ones, jo wo bade the un charo bachon mein. तो दे टुक द हैवी जॉब ऑफ कटिंग द ब्रांचेस काटने की जिम्मेदारी उनकी. उसके बाद मॉनपी एंड टिंकी, दे हैड टू स्टॉक द वुड इन नीट पाइल्स ऑन द ग्राउंड. और जो लड़कियां थी, व्हाट दे वर डिसाइडेड व्हाट वाज देयर ड्यूटी, टू कीप द ब्रांचेस और द वुड विच वॉज कट डाउन, एंड दे हैड टू कीप देम इन नीट पाइल्स. उसको साफ सुथरे ढेर में उनको जमाना ग्राउंड पे. ओके. सो दैट वॉज देयर ड्यूटी. रिकी क्लाइंड ऑन टू वन ऑफ द टॉप branches. It wasn't easy getting there, but he managed it. Okay. Ricky सबसे ऊपर की branch में चला गया, and it was not very easy to manage because they were very stately trees. It was a very stately tree. Stately means, I had told you already, it was a straight tree with a straight trunk. Okay. And it was not easy to climb a straight trunk. Okay.
Then he had tucked himself between the huge trunk and thick branch. He looked around. Okay, then he tucked himself. अपने आप को बीच में उसने रखा, दो trunk और branch के बीच में अपने आप को safely उसने खड़ा किया. And then he looked around. He started looking around. What a magnificent view. Magnificent means very beautiful. It a very beautiful and very mesmerizing view. It was a very beautiful scene from there to look. Okay. There in the distance, the deep placid river flowed past the temple. Okay, और बहुत दूर में क्या हो रहा था? There was a placid. Placid means very beautifully and quiet and calm river was flowing past the temple. Temple से गुजरते हुए एक बहुत सुंदर सी नदी जा रही थी. बहुत दूरी में दिख रहा था वो. Okay, a train went toot-toot, leaving a trail of ash grey smoke. और एक train भी जा रही थी, आवाज़ करती हुई, making toot-toot sound. And it was leaving a trail of. Trail means एक बहुत लंबा, जैसे आपने देखा होगा ट्रेन जब चलती है तो धुआं छोड़ती हुई जाती है. ओके, सो इट वॉज अ ऐश ग्रे स्मोक. ऐश ग्रे कलर का स्मोक छोड़ती हुई ट्रेन जा रही थी. इन द जामुन ट्री इट्सेल्फ बर्ड्स ट्विटर्ड हैप्पीली. और जामुन ट्री पे क्या हो रहा था? बर्ड्स वर ट्विटरिंग हैप्पीली. बर्ड्स चर्प कर रहे थे, बर्ड्स चहचहा रहे थे, चिड़िया चहचहा रही थी, बहुत खुश थी वो. बट ही वॉज फॉरगेटिंग द मेजी. इन ऑल दिस सिनेरियो ही वॉज एक्चुअल व्हाट द एक्चुअल वर्क ही वॉज देयर फॉर. He was forgetting that he has to make the meji. He has to cut the branches. Okay. So he in between he remembered, he realized that he was forgetting the meji. Meji ke baare mein wo bhool raha hai. In sab scenario mein wo bhool gaya tha. To in between usko fir realize hua. Usko yaad aaya ki usko meji ke liye branches kaatne hain. Picking up the eggs, he began a systematic chop chop close to his body. So he picked up the eggs, kulhadi uthai, and he started systematic. Systematic means thak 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 aawaz karte hue. He started chopping the branches close to his body. Just उसके body के पास से एक branch था, उसको उसने काटना शुरू किया. Suddenly he could hear a shrill high pitched scream. It was the hawk kite that used to nest in the tree. तो suddenly उसको क्या सुनाई दिया? He heard a shrill. Shrill मतलब बहुत तीखी आवाज़, बहुत तेज high pitched scream, चीखने की आवाज़ सुनाई दी. वो किसकी थी? It was of a hawk kite. वो एक bird की आवाज़ थी. Hawk kite. Hawk is a bird. Okay? तो उसकी आवाज़ सुनाई दी. He could only see one. Did that mean the other had gone off to hunt for food for the fledglings? Okay, so he could see only one. He could see only one bird there. उसको एक ही bird वहाँ दिखाई दिया. तो इसका मतलब क्या था? He could realize, he could assume that there was another bird also who has gone for hunting. जो कि hunting करने के लिए गया है, food लाने के लिए, खाना लाने के लिए. किसके लिए? For fledglings. Who are the fledglings? They are small or the younger ones of the hawk kite. जो चिड़ियों के जो छोटे बच्चे होते हैं उनको fledgling कहा जाता है. Okay. Were the little ones in the nest? So he assumed, he thought, maybe there are little ones, जो छोटे छोटे बच्चे हैं, maybe चिड़िया के बच्चे उस घोंसले में हैं. They are in the nest. Okay. Curious, he climbed a little further and sure enough, there were two nearly full-grown chicks. In fact, they were so big that they looked almost like their parents, only lighter in color. Okay. Curiously, मतलब जिज्ञासावश वो ऊपर चढ़ा, उसने देखा. He climbed a little further, थोड़ा और आगे चढ़ा, उसने देखा. What he thought, what he saw? That there were two grown chicks. उसने जो सोचा था, he was exactly right. Okay, एक दो छोटे छोटे chicks थे. Chicks means चिड़ियों के बच्चे थे in the nest. And they were little lighter color than their parents. Parents से थोड़े lighter color में थे. That means they were smaller than the parents. Okay. Hey, Jonak, cried Ricky, climbing down. There is a nest with two young hawk kites here. तो जॉनक को उसने चिल्ला के बोला, Hey, Jonak, यहाँ पर. वो नीचे उतरने लगा. Ricky started climbing down. Climbing up means पेड़ पे चढ़ना. Climbing down means came पेड़ से उतरना. He started climbing down the tree. Okay, and what he said, that there are two young hawk kites here. यहाँ तो दो चिड़ियों के बच्चे हैं. Okay, and look Ricky, there is an enormous beehive. Must be 2 years at least. और Ricky और जॉनक ने क्या कहा? यहाँ देखो, there is an enormous beehive. What is beehive? Beehive is मधुमक्खियों का छत्ता, उसको बोलते हैं beehive. Okay, enormous means very big in size. एक बहुत बड़े size का beehive है इस branch पे. Okay, maybe it is 2 years old. कम से कम 2 साल पुराना है ये. Sitting astride two branches, they wondered what was to be done. Astride means एक branch पे एक पैर रखना, दूसरे branch पे दूसरा पैर रखना और खड़े होना support करके. Okay, so that is called astride. So they were all sitting there and astride two branches, दो branches के बीच में बैठ गए. And they started thinking, अब क्या करें? What to do now? Okay, obviously we can't cut this side of the tree down. What will happen to the chicks? Okay, तो Ricky ने बोला कि हम इस तरफ तो नहीं काट सकते. क्यों? क्योंकि यहाँ पे chicks हैं, जो छोटे बच्चे हैं चिड़ियों के, उनका क्या होगा अगर ये branch हमने काट दिया? Nor this side, and think of all the efforts that gone into the making of that beehive. Okay,
तो इसने कहा दिस साइड भी हम अगर दूसरी तरफ भी हम नहीं काट सकते क्या करना, अगर इस तरफ भी काट दिया तो क्या होगा, बी हाइव टूट जाएगा, है ना। जो मधुमक्खियों का छत्ता जो बनाया है मधुमक्खियों ने इतनी मेहनत से, विथ ऑल द एफर्ट दे हैव पुट इन, वी कांट ब्रेक देयर दिस, वी कांट ब्रेक देयर बी हाइव एज वेल, एंड देयर मस्ट बी मेनी अदर नेस्ट दैट आर जस्ट रेगुलरली यूज बाय द बर्ड्स, सी दैट्स द होल दैट द बाबेट यूजेस, ओके। और भी दूसरे बर्ड्स भी होंगे और दूसरे नेस्ट भी होंगे, है ना, हम लोग उनको उनका घर तोड़ तो नहीं सकते। रेगुलरली जो बर्ड्स यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, बर्ड्स यहाँ पे आ रहे हैं, सी दैट होल, एक यहाँ पे होल भी है, ही शोड अ होल इन द ऑन द ब्रांच एंड ही सेड दैट इट इज़ अ बाबेट्स होल, बाबेट ऑल्सो इज अ काइंड ऑफ बर्ड हु मेक्स होल इन द ट्रीज टू लिव, ओके। एंड लुक दिस होल इज ऑब्वियसली अ स्क्विरल्स होम, और ये होल देखो ये एक स्क्विरल का घर है, ये एक गिलहरी का घर है, ओके। ऑब्वियसली मतलब जरूर ये गिलहरी का घर है। कैसे पता चला, आई कैन सी पीनट्स इन साइड, अंदर उसको क्या दिख रहे हैं, मूंगफलियाँ दिख रही हैं, पीनट्स दिख रही हैं, है ना। तो गिलहरी मूंगफली खाती है, तो शी हैज़ कलेक्टेड पीनट्स एंड पुट इन द होल, दे क्लाइम डाउन स्लोली, वो धीरे धीरे दोनों बच्चे नीचे उतर आए। डाउन बिलो मॉन्पी एंड टिंकी वर गैदरिंग वॉट एवर स्टिक्स एंड ट्विग्स दे कुड फाइंड, दे वर सरप्राइज टू सी द ब्रदर्स डाउन सो सून, ओके। सो एज यू कैन सी इन द पिक्चर दीज टू गर्ल्स मॉन्पी एंड टिंकी वॉट दे आर डूइंग, दे आर कलेक्टिंग द ट्विग्स एंड स्टिक्स, जमीन से ट्विग्स और स्टिक्स इकट्ठा कर रही हैं। एंड वेन दे सॉ द टू बॉयज कमिंग डाउन दे टू गॉट वेरी सरप्राइज, दोनों सरप्राइज हो गए कि ये दोनों भाई इतनी जल्दी नीचे क्यों आ रहे हैं। वॉट हैपेंड दे आस्क, उन्होंने पूछा वॉट हैपेंड, क्या हुआ। सम वॉट एम्बेरस रिकी एक्सप्लेन, यू सी दिस ट्री इज अ होम फॉर सो मेनी क्रीचर्स दैट वी कुड नॉट ब्रिंग आर सेल्स टू कट इट डाउन, ओके। तो रिकी ने एम्बेरस होकर कहा, एम्बेरस मीन्स अ लिटिल अशेम्ड, ही वॉज अशेम्ड ऑफ हिमसेल्फ दैट ही वॉज अबाउट टू कट द ट्री डाउन विच वॉज होम फॉर सो मेनी क्रीचर्स एंड बर्ड्स, ओके। यू सी दिस हाउस इज अ होम फॉर सो मेनी क्रीचर्स एंड वी कुड नॉट ब्रिंग आर सेल्स टू कट इट डाउन, उसने कहा कि देखो ये घर जो है ना, वो ये जो ट्री है बहुत सारे क्रीचर्स का घर है, बहुत सारे एनिमल्स और बर्ड्स का घर है, और हम इसको काट नहीं सकते। ओ दैट्स नॉट फेयर, क्राइड द यंगस्टर्स टुगेदर, जो दोनों लड़कियाँ थी, देवर कॉल्ड यंगस्टर्स मीन्स देवर यंग गर्ल्स ओनली, सो दे क्राइड लाउडली, इट इज़ नॉट फेयर, नॉट फेयर, हाउ वॉट विल हैपन टू आर मेजी, हमारे मेजी का क्या होगा। वेल लेट्स थिंक, सेड जोनी जॉनक, वी कांट कट द ट्री दैट्स ऑब्वियस, हाउ वुड वी फील इफ समवन बर्नड अ हाउस डाउन। तो जॉनक ने कहा कि एक बार सोच कर देखो, अगर हमारे घर को किसी ने जला दिया तो हमें कैसा फील होगा, वैसा ही इन बर्ड्स और क्रीचर्स को भी फील होगा जब हमने इनके पेड़ के ब्रांचेस को काट दिया जो कि इनका घर है ना, और उसको जला दिया, तो उनको भी बुरा लगेगा। सेड मॉन्पी लुकिंग थॉटफुल, तो फिर लड़कियाँ भी थॉटफुल हो गई, दे टू स्टार्टेड थिंकिंग। द फोर ऑफ देम सैट इन द शेड ऑफ द ट्री लीनिंग अगेंस्ट द नैल ट्रंक, ओके। द ऑल फोर ऑफ द चिल्ड्रेन दे सैट अंडर द शेड ऑफ द ट्री, ट्री के शेड पर बैठ गए दोनों चारों बच्चे, लीनिंग अगेंस्ट द नैल ट्रंक, लीनिंग मीन्स टिक कर बैठना, अगेंस्ट द नैल्ड, नैल्ड हैव टोल्ड द मीनिंग ऑफ नैल्ड ऑलरेडी, फुल ऑफ नॉट्स, गांठों से भरा हुआ जो ट्रंक था वहाँ पर वो टिक कर बैठ गए चारों बच्चे। फाइनली रिकी स्पोक, आई थिंक वी हैव टू फॉरगेट आर प्लान्स फॉर अ बिग मेजी दिस ईयर, मे बी नेक्स्ट ईयर। तो रिकी ने कहा कि हम लोग शायद सोचते हैं इस बार हम लोग बड़ा मेजी नहीं बनाएंगे, मे बी नेक्स्ट ईयर करते हैं, कोई बात नहीं, हम नेक्स्ट ईयर बड़ा मेजी ट्राई करेंगे। जॉनक हैड एन आइडिया, जॉनक के पास एक आइडिया है, वॉट वॉज द आइडिया, लुक इन आर क्लास वी हैव अ सोशल फॉरेस्ट्री प्रोजेक्ट, दे आर गिविंग अस सुबाबुल saplings to plant in February March. I think I will ask them for some. These trees are specially grown to be cut so that older trees can be saved. Okay, तो जॉनक का आइडिया क्या था, वी हैव अ सोशल फॉरेस्ट्री प्रोजेक्ट, उनके क्लास में एक सोशल फॉरेस्ट्री प्रोजेक्ट चलता है, उसमें वो क्या करते हैं, द टीचर्स द स्कूल टीचर्स द गिव देम सुबाबुल saplings, देते हैं सुबाबुल मीन्स इट्स अ काइंड ऑफ प्लांट, उसका सैपलिंग दिया जाता है, सैपलिंग मीन्स जो छोटे पौधे होते हैं, एज यू कैन सी इन द नर्सरीज दे हैव स्मॉल प्लांट्स दे आर कॉल्ड saplings, जिनको जमीन पे अगर लगाते हैं बोते हैं तो वो बड़ा पेड़ बन जाता है, दे आर कॉल्ड saplings, ओके। तो इन द देवर दे हैड गिवन दैट दे यूजुअली गिव देम सुबाबुल saplings टू प्लांट, प्लांट मतलब बोने के लिए देते हैं फरवरी या मार्च में, फरवरी मार्च मंथ में अपने घर में ये पौधे लगाने के लिए उनको स्कूल से दिया जाता है। आई थिंक आई विल आस्क देम फॉर सम, मुझे लगता है कि मुझे उनसे कुछ और मांगना चाहिए ऐसे पौधे। दीज ट्रीज आर स्पेशली ग्रोन टू बी कट सो दैट ओल्डर ट्रीज कैन बी सेव, तो ऐसे ट्रीज को स्पेशली लगाया जाता है, क्यों, क्योंकि ये बहुत जल्दी बड़े होते हैं और इनको काटने से भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर ये काटेंगे बहुत जल्दी बड़े होते हैं विद इन टू ईयर्स, वन और टू ईयर्स दे ग्रो इनटू बिग ट्रीज। जो सुबाबुल saplings, सुबाबुल एक प्लांट है और यूकेलिप्टस आल्सो यू माइट बी नोइंग,
नीलगिरी जिसको बोलते हैं यूकेलिप्टस, वो भी बहुत जल्दी बड़ा होता है और विद इन 1 or 2 years दे टर्न इन टू फुल ग्रोन ट्रीज, तो उनको काटने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और बाकी जो ट्रीज हैं जैसे जामुन ट्री है, मैंगो ट्री है, गुआवा ट्री है, जो ऐसे ट्रीज है वो उनको बहुत साल लगते हैं बड़े होने के लिए, है ना। सो दे आर दे शुड नॉट बी कट डाउन। ओके, सो दीज ट्रीज आर स्पेशली मेंट फॉर कटिंग डाउन फॉर डोमेस्टिक पर्पज। ओके, रिकी सेड व्हाट अ गुड आइडिया जॉनर, गेट सम सैपलिंग्स, वी विल प्लांट देम अलॉन्ग द बाउंड्री वॉल, इन 2 years टाइम व्हेन दे आर ग्रोन वी कैन कट देम डाउन एंड हैव अ ग्रैंड मेजी। ओके, तो रिकी ने बोला ही अप्रूव हिज आइडिया, जॉनक्स आइडिया, एंड सेड इट इज अ वेरी गुड आइडिया जॉनक, वी कैन ग्रो दीज ट्रीज इन द बाउंड्री वॉल्स एंड वी कैन कट देम इन टू 2 years, 2 साल में ये बड़े हो जाएंगे, वी विल कट देम एंड वी विल हैव अ ग्रैंड मेजी, बहुत बड़ा मेजी बनाएंगे। When their parents returned, Monpi and Tinky told them about how the jamun tree had nearly become a meiji. तो Monpi and Tinky, उन्होंने बताया जब parents आए, उन्होंने बताया उनको कि कैसे jamun tree वो काटने वाले थे और it was nearly being made a meiji. Okay? Father smiled. I am glad you didn't cut it down. Father ने कहा, he was happy that he was very delighted that these children did not cut the tree into to make meiji. Okay? Think what would have happened, you and your friends climb the tree, eat its fruits, play in its shade, if it weren't our courtyard would be silent. Okay, तो अगर सोचो तुमने पेड़ काट दिया होता तो क्या होता, you wouldn't be able to climb the tree, तुम इस पेड़ पर चढ़ते हो, fruits खाते हो, खेलते हो इसके चारों तरफ। okay, अगर उसको काट देते तो हमारा जो courtyard है, हमारा जो backyard है, वो silent हो जाता, एकदम शांत हो जाता। okay, he stopped for a while then continued, it takes years and years for a tree to grow, mature, bear fruits and flowers. To cut one down takes just few hours. So this is the essence of the chapter actually. Okay, why they should not cut the trees, because what will happen, the trees take years and years to grow, mature, bade hone ke liye, grow karne ke liye, fruits or flowers hone ke liye, ek tree ko saalon saal lag jate hain, lekin agar unko hum kaatte hain to kitna time lagta hai, just few hours, kuch ghanton mein hum pedon ko kaat kar gira dete hain. Okay, then he smiled and said, come, I have brought each one of you a gift, they are lying in the backyard. उन्होंने फादर ने स्माइल करके कहा कि मैं तुम्हारे लिए गिफ्ट लेकर आया हूँ, कम टू द बैकयार्ड, वो लाइंग बैकयार्ड में रखे हुए हैं, कम एंड सी देम। द फोर यंगस्टर्स रश टू द बैक ऑफ द हाउस, टू देयर डिलाइट फोर सैपलिंग्स, वन ईच ऑफ जामुन, मैंगो, गुआवा एंड जैकफ्रूट पर प्रॉप्ड अप इन द पॉलिथिन बैग्स अगेंस्ट द बैम्बू फेंसिंग। ओके, तो चारों बच्चे दौड़ते हुए गए बैकयार्ड, वहाँ उन्होंने क्या देखा, दे वर वेरी डिलाइटेड, दे वर हैप्पी टू सी फोर सैपलिंग्स, चार सैपलिंग्स रखे हुए थे, क्या कौन कौन से, जामुन, मैंगो, गुआवा और जैकफ्रूट ट्री के। व्हाट इज जैकफ्रूट, इट इज कटहल, एंड गुआवा इज अमरूद। ओके, सो दीज फोर सैपलिंग्स वर केप्ट देयर टू बी ग्रोन। ओके, देवर प्रॉप्ड इन पॉलिथिन बैग्स, उनको नीटली पॉलिथिन बैग में बांधा गया था और उनको बैम्बू फेंसिंग के पास रखा गया था। द चिल्ड्रन लॉस्ट लिटिल टाइम इन डिगिंग फोर होल्स इन द फोर कॉर्नर्स ऑफ द बैक यार्ड एंड प्लांटिंग द सैपलिंग्स, दे प्रॉमिस टू वाटर द प्लांट्स मॉर्निंग एंड इवनिंग, इट वुड टेक सम टाइम फॉर द सैपलिंग्स टू ग्रो अप इन टू ट्रीज, and these they decided they would not cut down, they would grow into big tall trees, the eucalyptus and sababul they will cut. Okay, then the children lost no time, means they immediately they digged four holes in the four corners of the backyard and they planted the saplings, and what they promised to the parents that they are going to plant, they are going to water these plants every day, morning and evening. Okay, and they will not cut down the trees, then these trees will grow into big and tall trees. Okay, and for cutting for meiji, what those two trees they have, they are the eucalyptus and sababul, as I have already told you what is the utility of these two trees. Okay, they might that night as the children got ready to go to bed, Jonak said, we may have a small meiji this year, but I am glad we did not cut the jamun tree. The others nodded happily. Okay, to usi raat ko jab wo bacche sone gaye to Jonak ne kaha ki we are glad we did not cut the tree, humne jamun ka ped nahi kaata, thank god we did not do it. अगर मे बी इस साल हमारा मेजी छोटा है, लेकिन हम 2 सालों में बहुत बड़ा मेजी बनाएंगे और हमने जामुन ट्री नहीं काटा। द अदर्स नॉडेड हैप्पीली एंड द अदर्स ऑल अप्रूव्ड इट वेरी हैप्पीली। विद दैट वी हैव कम टू द एंड ऑफ दिस चैप्टर चिल्ड्रन, होपफुली यू हैव अंडरस्टूड इट, सो क्वेश्चन आंसर्स आई शेल गिव यू ऑन व्हाट्सएप। ओके, थैंक यू।